के लिए नट होता है दोस्तों। कई बार क्या होता है पंप में जो कचरा चला जाता है वो इधर से भी बाहर निकलता है दोस्तों। अगर ये नट खोल के आप कचरा बाहर नहीं निकालोगे दोस्तों तो जो पंप है वो जाम हो जाता है दोस्तों। आपकी टाइमिंग चैन है जो बार बार आवाज़ करती है दोस्तों, इसकी आवाज़ नहीं रुकती दोस्तों। तो आपको बता देते हैं दोस्तों, ये देखो इसमें से थोड़ा नेड़े करके देना। तो ये देखो दोस्तों, जो इसको हम दबाते हैं तो इसमें से तेल निकल रहा है दोस्तों। तो इसमें जो कचरा भर जाता है दोस्तों, इसके कारण है ये पंप पूरा काम नहीं करता दोस्तों। तो आप ज़रूर अगर टाइमिंग चेन डालनी है जहाँ इंजन वगैरह आप न्यू करते हो तो दोस्तों इस नट को खोल के तो और जहाँ से पेट्रोल मार के इसको नट को ज़रूर साफ़ कर लेना दोस्तों। हमारी जानकारी अच्छी लगे तो प्लीज़ लाइक और शेयर ज़रूर करें दोस्तों, और कमेंट करके बताएं दोस्तों हमारी वीडियो आपको कैसी लगी दोस्तों ये जानकारी। तो बाइक की जानकारी के लिए प्लीज़ हमें फॉलो करें दोस्तों। थैंक यू।